ये हैं जी टायर और तवे जो होते हैं उनके, चल के इनको जोड़ते हैं। ट्रैक्टर ये अंदर खड़ा है जी, तवे वो बाहर खड़े होते हैं, वहीं जाके इनको जोड़ना पड़ेगा। ये टायर तो बस थोड़े ही चल देने जिन्होंने कितने आना जाना ही होए। बड़ा टायर होया है भी पुठे ना करिए खुल गया जी, मेरे टाइट हो गया है। तेल डाला जी से तो बहुत कोशिश की है लेकिन खुल ही नहीं रहा। एक दफ़ा मिलेंगे ना कसम फिर चूड़ी अंदर में जिन्होंने चेंज हो ये तो खुल गया जी एक, ये आसानी से खुल गया, वो थोड़ा मसला कर रहा है। थ्रेशर मशीन है ना वो खराब है, तीसरा रहेगा। ओह खुलिया जी वह चूड़ी सीधी हो गई है ना, आगे सटा मारी। ये अभी डाक की मदद से बाहर निकलने लगे हैं क्योंकि लोहे से तो मुंह आगे से चौड़ा हो जाता है, फिर आगे पेच मिलना मुश्किल हो जाता है। स्टैंड तो लग गया भाई, सही कोई नहीं पड़ा है लोया बहुत ही बड़ी सट है, थोड़ा ज्यादा वजन ही कोई नहीं, थोड़े की नहीं सट लानी। इधर टायर किन्ने का आ जाता मुल दो 10,000 का एक हो गया। इसमें अभी ग्रीस लगाएंगे क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया ग्रीस वगैरह नहीं लगी इनको। चलो इनको घुमाना चाहिए होंगे तेल आना वैसे इधर हलवा। चलो चल पिया जी भी, वाह डब्बी थोड़ी ख़त्म हो गई है। पहले वो दूसरे थ्रेशर वाले लगे हुए थे ना, थ्रेशर के साथ कनेक्ट होते थे, एक तवे उनके साथ कनेक्ट होंगे। 1600 को बड़ी कर दी है वो त्याडी चलिए। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सबका, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। तो यह है कि आज ये तवे उनके जो टायर हैं ये चेंज किए, बल्कि उतार के रख लेते हैं ना, वो थ्रेशर मशीन और तवे उनके इकट्ठे टायर हैं। तो कभी थ्रेशर की जब ज़रूरत पड़ती है तो उनको लगा लेते हैं, जब तवे की ज़रूरत पड़ती है वो हल्ले जो होती हैं उनकी तो उनसे लगा लेते हैं। तो आज ये निकाले थे तो बाकी सेट करते हुए तो काफ़ी टाइम लग गया, लेकिन खैर कोई मसला नहीं। अभी चल के ना ट्रैक्टर के ऊपर रख के इनको जाके साथ कनेक्ट करते हैं और फिर देखते हैं। तो चलिए आप मज़ीद आपको इंतज़ार नहीं करते तो लेट्स गो। उत्थे देखो सही आ जाना है। चलो जी एक तो हाथ के साथ ही जो ना रेड़ के ले जाते हैं, बकिया कासम ले जाता है। हम चलते हैं बाहर ही जहाँ पे तवे खड़े हैं। तो ये वो साथ में वो क्या हाल हो गया, ऊपर घास वगैरह इतनी मतलब निकल आई है ना कि क्या कहें। वो देखे से भी काफ़ी पुराने हैं। कितने साल हो गए चाचू? 2000 पूरे दिन, मेरे तो भी पूरे 1 साल वड्डे ने। वैसे कस के बड़े छोटे छोटे हो गए। वो आ गया जी कासम भी। ये उठा के साइड पे करने लगे जी। ये सारा सामान आ गया जी। इसके आगे ये हुक वगैरह होती है ये लगाएंगे, ट्रैक्टर के साथ इसे थोड़ा सा आगे करेंगे, फिर टायर लगने हैं। चल भाई इधर तक कर ये नहीं जी है। चलो सही हो गया। हो कितनी देर के खड़े थे यहाँ पे, अभी निकले हैं। इसे टायर लगाते हैं ना। वाह ये अभी इस तरह उठ गया जी। इनको ऊपर उठा लिया ना, नीचे आसानी से। मेरा ख्याल है तरीका कार भी यही होता है। ऐसे मुझे नहीं पता, मैं आज पहली दफ़ा देख रहा हूँ। गाँव में रहते हुए भी ये चीज़ें आमतौर पर चलती रहती हैं, लेकिन मैंने पहली दफ़ा देखा है जी। थ्रेशर के टायर मुझे लगाते हुए मैंने देखा, आज मैंने भी पहली दफ़े देख रहा हूँ जी। चलो भाई लग गया। ये आ गया जी दूसरे वाला भी, थोड़ा पल्ली से ये भी लग गए हैं। अब आगे इसके वो पेच वगैरह लगा देने हैं, या वो पिन होती है वो लगा देने हैं। एक तो काबला है और एक पिन वाला। और भी कासम ने चले जाना है खेत में जी। नीचे आ गए अभी। अच्छा यहाँ पीछे से उठ, हाँ हूँ लेवल सही बन गया। इधर तो नहीं लानी दूसरी होए कासम, थोड़ा जा फर्क पिया नहीं लगता। तो ये सारे साथ साथ हो गए थे तो इनको अलहदा कर रहे हैं ताकि फिर वो साथ रगड़े ना जाएं।